हमने मैकेनिक भाइयों हमने इसमें क्रेन के बेयरिंग, क्रेन असेंबली और बाल, टाइमिंग चैन, और इसमें हमने मैकेनिक भाइयों बाल सीने, पैकिंग की पूरा इंजन इसका करा है। और इसमें जब भी आप क्रेन असेंबली पढ़वाएँ तो क्रेन के बेयरिंग जरूर पढ़वाएँ। गाड़ी का साउंड वैसे ही बन जाता है जैसे ओरिजिनल आता है। इस चीज़ का ध्यान रखें। क्रेन के बेयरिंग जरूर डलवाएँ इसके अंदर। क्रेन के बेयरिंग से इसकी गाड़ी की लाइट बन जाती है, टाइमिंग चेन भी खिंच जाती है इतनी बढ़िया करके। और ये गियर सॉकेट है, गियर सॉकेट भी देख लें कटी हुई तो नहीं है इसमें। और गियर सॉकेट कटी हुई होगी तो गियर लीवर भी ढीला रहेगा, इसमें गियर भी टाइट पड़ेंगे। और गियर सॉकेट के संग में मोबिल की जाली है, जाली भी चेक करें। इंजन बांधते समय ऑयल पंप का तेल ज़रूर चेक करें, रॉकर में आ रहा है या नहीं आ रहा है, टैंकर